respond in the chat. PPT is visible? Yes, sir, visible. Okay, thank you. So let me start this session. Up to question number 33, we had discussed in the previous class many concepts like fault, deep direction. All these things were covered, and also in the mathematics portion, only the questions are from matrices, right? Even the determinants are also not covered. So we discussed some of the questions there. Today I will start from question number 34. Okay. These are some of the easy questions, right? There are three matrices, okay. Let me write it down for you here. Always, while solving any matrix problem, just keep in mind the order of the matrix, always. Okay. Just write it down. It is 1 by 2. This is 2 by 2. This is. First, see whether the multiplication is feasible or not. Right. This is 2 and this is 2. Number of columns. You all know those things. Right? So the multiplication is feasible. First, we'll multiply this by this. After multiplication, what will be the order of this matrix? Matrix A, B, C. What will be the order of matrix A, B? It will be 1 by 2. Clear? 2x into 1 plus 3 into minus 9, minus 3. This is minus 9. So it will form a 1 by 2 matrix. Then 2x into 2. 4x plus 3 into 0, 0 plus 0. It is 1 by 2 matrix. X8, 2 by 1 matrix is equal to 0. Oh, this matrix multiplication is again feasible. So, and it will generate a 1 by 1 matrix, basically a scalar. 2x minus 9 multiplied by x plus 4x into 8 is equal to 0, right? X can be taken common from both these terms. I think this question was discussed. I think this was, it is repeated, I think. It got repeated. Okay. Very simple. 0. So either x can be 0 or 2x minus 20 plus 23 is equal to 0, where x can be 23 minus 23 by 2. Okay, moving on to another question. Simple. If A is this matrix given, then the value of A to the power 4. Before jumping into that, we can write it like this: a square whole to the power square. Okay, the first find a square, that is a into a. Is it feasible, a into a? Because it's 2 by 2 square matrix, so it is feasible. Can you say it is a symmetric or skew symmetric? Obviously, it is a symmetric matrix. Just I'm telling, no need in this question itself. 0 plus 1, this row with this column, then this row with this column. 0 plus 0, again 0 plus 0, multiplied. Corresponding elements gets multiplied. 1 plus 0. 1 0 0 1. Okay, so A square is become I. What is I? I is the identity matrix.
ओके देन ए स्क्वायर इंटू ए स्क्वायर इज इक्वल टू आई इंटू आई, इस जगह ना आइडेंटिटी मैट्रिक्स, तो आंसर होगी आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ओके एनीवन इज आस्किंग एनीथिंग इन द चैट बॉक्स राइट। जस्ट बी पेशेंट व्हेन यू आर सॉल्विंग अ मैट्रिक्स प्रॉब्लम, ओके इट विल हेल्प अ लॉट। इफ ए इज अ स्क्वायर मैट्रिक्स, स्क्वायर मैट्रिक्स एम बाय एम एम सॉरी एम बाय एम एनीथिंग एन बाय एन यू कैन राइट। ओके सोच दैट ए स्क्वायर इज इक्वल टू आई, देन ए क्यूब प्लस दिस इक्वेशन वी नीड टू सॉल्व। गिवेन कंडीशन इज दिस इज गिवेन ए स्क्वायर इज इक्वल टू आई, द इक्वेशन गिवेन इज ए क्यूब प्लस ए प्लस आई होल स्क्वायर माइनस नाइन ए माइनस आई स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर। ओके नाउ लेट अस सेग्रीगेट दिस ए स्क्वायर इंटू ए प्लस ओपन द स्क्वायर दिस ए प्लस बी होल स्क्वायर, यूज दिस फॉर्मूला ए स्क्वायर प्लस टू आई इंटू ए प्लस आई स्क्वायर। आई एम जस्ट पुटिंग दिस स्क्वायर ब्रैकेट, इट इज नॉट मैथमेटिकली करेक्ट बट स्टिल फॉर द सेक ऑफ विजिबिलिटी इजी आई एम पुटिंग दिस। ओके माइनस नाइन ए माइनस आई स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर सिंपल। नाउ पुट दिस ए स्क्वायर इज इक्वल टू आई, तो आई इंटू ए प्लस ऑलवेज रिमेंबर आइडेंटिटी मैट्रिक्स मल्टीप्लाइड बाई एनी मैट्रिक्स और एनी मैट्रिक्स मल्टीप्लाइड बाई आइडेंटिटी मैट्रिक्स इक्वल टू द गिवन मैट्रिक्स। ओके ऑलवेज रिमेंबर दिस सिंपल है। आई प्लस आई इंटू ए ए टू ए प्लस आई स्क्वायर इज अगेन आई सिंस वन इंटू वन इज वन। ओके बट आई इज नॉट वन, इट इज अ आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ओके माइनस नाइन ए माइनस आई स्क्वायर इज अगेन आई माइनस आई। ओके आफ्टर सॉल्विंग ऑल दिस व्हाट विल गेट, 3a minus 9a because here I got cancelled and this is your minus 6a, this is your answer. Okay. Now coming back to another question 37, if a matrix A given as sin alpha minus cos alpha sin alpha, then for what value of alpha A is an identity matrix? We already discussed what is an identity matrix 1 0 0 1. Okay, so this term need to be 0, this need to be 1. Where it can possible, at what angle of alpha? Alpha is equal to 90 degree because sine 90 is equal to 1 and cos 90 is equal to 0. Minus of cos 90 will also be 0. Okay, so alpha is equal to 90. These are easy questions, right? How many distinct matrices exist with all four entries taken? See, this is a question from matrices with permutation combination. Permutation, right? See, how many distinct, it is a good question, just pay your attention here. How many distinct matrices exist with all four entries taken from 1 to, see, for all we need to have four entries in a matrix. So what are the matrix can be formed? 4 by 1, 4 by 1 matrix looks like what? This 1 2 3 4, this is a 4 by 1 matrix, or 1 by 4 matrix, single row 4 columns, or 2 by 2 matrix can be formed where we have 4 matrices, 4 positions. Okay. Now, here we have to fill up 4
places with entries taken from 1 and 2. Okay, so how many different ways you can fill this position or this box? Two different ways. Similarly, this all becomes two different ways. So it is your 16 different kind of matrices can be formed from only this 4x1 order. These are different orders. Okay. Similarly, from 1x4, how many ways we can choose a number to fill in this box? Here also, it is a good question. Okay, just little tricky, easy, good, or but although it is a easy question, right? Similarly, here also, many of you must have already solved these questions, right? So how many total different ways we can distinct matrix can be formed? All the matrices are distinct in this case. Okay, 3 into 16 times, that is your 48 times. Okay, any doubt in this question, just put in the chat box and we'll discuss that. No doubts? Any doubts? Yes, if they give 1, 2, 3, then how many different ways a number can be chosen for this place? 3 different ways. If they will give that the number each entry, the many different permutation combination is a vast of itself. Okay. If it is given 3 different ways, then all the entries can be selected as in a 3 different ways. Okay. It can be 1, it can be 2, it can be 3 at a time. Okay. So there it is 3 to the power 4, 3 to the power 4, 3 to the power 4. The correct answer is 3 into 3 to the power 4. Like 3 to the power 5 is the ultimate answer. Okay. If 1, 2, 3 means 3 numbers were given to fill up these entries. Okay. So it will be 3 into 3 to the power 4. Question, yes, it is discussed, right? Just right now. So here it is 48. Which of the following sentences is a true about anticlines? Okay, how anticlines are formed? Just I'm not going into typical research in the geology, just the briefing that how a anticline or syncline or a fold, it is a structure of a fold. Fold is a geological disturbance that is present in a highly stressful zone, right? If from both this direction, if these are the strata, okay, strata 1, strata 2, strata 3, strata 4, okay, if it is get compressed from both the direction, what it will looks like? Okay, it will form some foldings, right? This is the basic of fold. What a fold look like, this is basically the fold. Okay, there's not something very commendable thing, just a simple thing, right? The strata got bent, but when I will discuss with you two concepts. Both the questions already came in the GATE examination, okay, previous year. If this strata got bent, okay, so if we look at the stress strain curve, whenever a
रॉक मटेरियल अर्थ मटेरियल इलोंगेटेड आफ्टर अटेनिंग द पीक स्ट्रेस इट विल बिहेव एज अ स्ट्रेस सॉफ्टनिंग ओके एंड सम ऑफ द मटेरियल लाइक ग्लास हाउ इट विल बिहेव और हाउ इट इज बिहेविंग इट बिहेव्स लाइक ब्रिटल मटेरियल इज डायरेक्टली फॉलिंग आफ्टर अटेनिंग पीक स्ट्रेस इट विल डायरेक्टली फॉल मीन्स जब ये सबसे मैक्सिमम स्ट्रेस वैल्यू जो है इसका टू टेक आफ्टर अटेनिंग दैट इट विल नॉट सस्टेन फर्दर टू टेक मोर स्ट्रेन इट विल डायरेक्टली फॉल हियर राइट इट विल डायरेक्टली फॉल हियर फॉर ब्रिटल काइंड ऑफ मटेरियल बट अर्थ मटेरियल इज बिहेविंग लाइक स्ट्रेस सॉफ्टनिंग Another kind of material is plastic, perfectly plastic. Here it is your what? Here, Hooke's law is followed. This is the linear region, okay. Linear, or it is your elastic region. This is your plastic region. So how plastic material is behaving? That is a brittle kind failure हो रहा है कि stress opening perfectly plastic है. या फिर स्ट्रेस हार्डनिंग है दिस ग्राफ यू मस्ट हैव सीन इन सम टेक्स्ट बुक राइट द यंगर बेड्स आर एट द सरफेस एंड द सो हियर इन अ फोल्ड स्ट्रक्चर दिस इज योर एंटी क्लाइन मतलब वो ऊपर उठ गया ना जो उसका लेवल था उससे ऊपर हो गया इसलिए एंटी बोल रहे हैं इसको सीन मतलब घुस गया अंदर तो ये दिस इज योर सीन क्लाइन दिस जो नीचे घुसा है इसे ठीक है दिस इज योर एंटीक्लाइन दिस इज योर सिंक्लाइन द यंगर बेड्स आर एट द सरफेस एंड द ओल्डर बेड्स आर एट द कोर ऑफ द एंटीक्लाइन सी दिस इज द एंटीक्लाइन ज्योमेट्री ओके द कोर ऑफ द एंटीक्लाइन द कोर ऑफ द एंटीक्लाइन यंगर बेड्स आर एट द सरफेस राइट दिस इज द यंगर बेड बिकॉज द डिपोजिशन ऑफ डिफरेंट लेयर्स ऑफ ए स्ट्रेटिफिकेशन इज basically a geological phenomena where the top layer is the younger one youngest one okay and the bottommost layer is the oldest to be get deposited okay to yahan pe jo sabse top layer hai this is the younger youngest layer okay to wahi cheez bola gaya ki in a anticline younger beds are at the surface and the older beds are at the core of the anticline anticlines are oriented concave downward see this is your concave downward concave kya hota hai jo ghusa hua hai usko concave side bolte hain jaise concave lens convex lens hota hai to anticlines yes anticlines are concave downward iska concave bahar ki taraf kya hai convexivity hai convex hai and towards the inner side it is basically concave to concave downward correct the older beds are at the surface no this is not correct anticlines are oriented concave upward see here this is the surface okay and it is the earth inside here syncline is concave upward anticline is convex upward clear so it is also false such statement See how anticline is shown in this figure. Okay. An O body is dipping at 30 degree towards west on a flat surface. Okay. So how it can be interpreted? See if how this statement is how we can interpret this statement okay let's suppose we are standing here okay so I am seeing the cross sectional views if I am seeing the top upar se agar main dekhna chahu to kya rahega iska kuch Hold on guys, hold.
तो यहाँ हम ऊपर से देख रहे हैं, यहाँ पे मैं खड़ा हूँ, ये मेरा सर है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है। तो यहाँ से हम देख रहे हैं और बोल रहे हैं कि द ओवर बॉडी इज डिपिंग एट 30 डिग्री टुवर्ड्स द वेस्ट, मतलब कुछ इस तरह पे डिप हुआ है, मतलब इसका दिस इज गलिबल बॉडी डिपिंग एट एंगल ऑफ 30 डिग्री टुवर्ड्स द वेस्ट। ओके, दिस इज द ओवर बॉडी, क्लियर? ऑन ए फ्लैट सरफेस एट व्हाट डिस्टेंस इन मीटर्स शुड अ बोर होल बी प्लेस्ड सो दैट इट इंटरसेक्ट द ओवर बॉडी परपेंडिकुलरली एट वर्टिकल डेप्थ ऑफ 70 मीटर। मतलब यहाँ पे जो बोरहोल, इसको अपन बोरहोल ड्रॉ करेंगे, यहाँ से बोरहोल हम बोर करेंगे, यहाँ पे इट विल नीड टू इंटरसेक्ट द ओवर बॉडी एट एंगल ऑफ 90 डिग्री, एंड एट व्हाट वर्टिकल डिस्टेंस, वर्टिकल डिस्टेंस ऑफ 70 मीटर बिलो, वर्टिकल डिस्टेंस 70 मीटर बिलो एट 90 डिग्री। तो हमको ये डिस्टेंस एक्स पूछा गया है यहाँ पे, क्लियर है? अभी तो बस अंडरस्टैंडिंग हो गया, अभी बस सिंपल ज्योमेट्री है यहाँ पे और कुछ है नहीं, ठीक है? तो हाउ ज्योमेट्री विल हेल्प अस, लेट अस सी। दिस इज योर 30 डिग्री, इट इज ऑल्सो अगेन 90 डिग्री, तो दिस एंगल इज 60 डिग्री। तो 70 वी कैन अप्लाई फॉर दिस मच, वी कैन अप्लाई 70 10 60 डिग्री इन दिस ट्रायंगल ए बी सी डी, इन दिस ट्रायंगल ए बी डी, ए बी डी वी कैन अप्लाई 70 10 60 डिग्री टू फाइंड आउट ए बी। सिमिलरली दिस इज 60, दिस होल इज 90, देन हाउ मच इज दिस, दिस इज 30, दिस इज अगेन 90, दिस विल बी 60। तो इन ट्रायंगल बी सी डी वी कैन फाइंड आउट दिस मच लेंथ बाय 70 10 30, 70 × 10 30। ओके, कैलकुलेट दिस टू एंड आफ्टर कैलकुलेशन वी विल गेट अ वैल्यू ऑफ 161.65 मीटर। ओके, सिंपल है, बस ये आप कैलकुलेटर में पुट करके इसका वैल्यू निकालना है, सिंपल क्वेश्चन था। ओके, ओके, क्लियर है? मूविंग ऑन टू अनदर क्वेश्चन, इन एन ऑब्लिक स्लिप, ओके आई विल डिस्कस यू विद द इंटरेस्टिंग थिंग। ओके, सो इन क्वेश्चन नंबर दिस 48, वी विल डू सम इंटरेस्टिंग थिंग्स। इन एन ऑब्लिक स्लिप फॉल्ट हैविंग 30 डिग्री डीप, द नेट स्लिप इज, यू नो व्हाट इज नेट स्लिप, दिस इज द नेट स्लिप। ओके, इन अ ऑब्लिक स्लिप फॉल्ट इट हैव अ स्ट्राइक स्लिप कंपोनेंट एंड अ डीप स्लिप कंपोनेंट, राइट? नेट स्लिप इज 10 मीटर एट एन एंगल ऑफ 45 डिग्री टू द स्ट्राइक ऑफ द फॉल्ट प्लेन। अभी मैं क्या करूंगा, ये प्लेन को हाईलाइट करूंगा, जस्ट लुक एट, आप इमेजिनेशन करना थोड़ा सीख लीजिए गेट एग्जाम के लिए। ओके, सॉरी सॉरी, ऑप्शन हाईलाइटर, आई विल हाईलाइट दिस प्लेन नाउ। ओके, द प्लेन व्हिच आई एम, प्लेन व्हिच आई एम, शेडिंग विथ दिस येलो कलर, आई विल हाईलाइट दिस प्लेन। ओके, वी विल सी डायरेक्टली टू दैट प्लेन नाउ। ओके, सी यहाँ हम देखेंगे, तो दिस विल, दिस इज द स्ट्राइक बेसिकली, दिस इज द स्ट्राइक। ओके, ये आपका स्ट्राइक है, एंड वट इट इज सेइंग, ऑब्लिक स्लिप फॉल्ट हैविंग 30 डिग्री डीप, 30 डिग्री डीप कैसा है उसको हम बाद में देखेंगे, पहले नेट स्लिप 10 मीटर एट एन एंगल 45 डिग्री टू द स्ट्राइक ऑफ द फॉल्ट प्लेन। ये फॉल्ट प्लेन है, दिस इज द फॉल्ट प्लेन,
फॉल्ट प्लेन का स्ट्राइक इज दिस रेड एरो, दिस इज द स्ट्राइक, एंड व्हाट इज द नेट स्लिप, दिस इज द नेट स्लिप. मीन्स नेट स्लिप इज बेसिकली लाइक दिस, एट एन एंगल ऑफ 45 डिग्री टू द स्ट्राइक, सो नेट स्लिप ऑफ हाउ मेनी मीटर्स इज 10 मीटर्स का नेट स्लिप है यहाँ पे. ओके, दिस इज द नेट स्लिप कंपोनेंट. ओके, अगेन दिस विल हैव अ स्ट्राइक स्लिप कंपोनेंट एंड अ डीप स्लिप कंपोनेंट. ओके, सो व्हाट वी नीड टू फाइंड हियर, We need to find the deep slip component of the fault. तो यहाँ पे हम 30 डिग्री यूज नहीं करेंगे. 30 डिग्री क्या है? 30 डिग्री इज बेसिकली सी हियर, दिस इज 45 डिग्री. जस्ट लुक एट क्लियरली, दिस इज 45 डिग्री एंड वॉट इज 30 डिग्री? 30 डिग्री इज बेसिकली दिस एंगल. दिस एंगल इज 30 डिग्री. ऑब्लिक स्लिप फॉल्ट हैविंग 30 डिग्री डीप. ओके, क्लियर? वॉट इज 45 डिग्री एंड वॉट इज 30 डिग्री? सो टू फाइंड आउट दिस डीप स्लिप कॉम्पोनेंट, वॉट यू हैव टू डू, we have to find 10 sin 45 value only. And how much it is? It is basically 7.07 meter. Deep slip is this component. Clear? Both easy calculations are very less. But in this type of question, but you need to have a proper understanding of the basic concepts. Otherwise, you will miss these easy questions. Okay, clear? So any doubts till now? Just quickly, क्योंकि हमने चार पांच क्वेश्चन कर लिए. Any doubts? Question number 38. हाँ, वो तो उस टाइम में बोले थे आप. Any doubts? Clear है. Okay, great. सो नॉर्मल डीप स्लिप फॉल्ट, नॉर्मल फॉल्ट में क्या होता है? जो फुटवॉल होता है नीचे आता है, एंगल ऊपर जाता है, राइट? ए के साथ तो वन ही है. राइट लेटरल फॉल्ट, राइट लेटरल, लेटरल फॉल्ट मीन्स ऑलवेज अलोंग दिस, दिस इज ए लेटरल फॉल्ट, राइट? सो राइट लेटरल फॉल्ट. रिवर्स डीप स्लिप फॉल्ट, दिस इज रिवर्स डीप. यहाँ पे फुटवॉल, सी यहाँ पे ऐसे अगर है फॉल्ट है, यहाँ पे दिस इज द फुटवॉल, सॉरी दिस इज द एंगल, दिस इज द फुटवॉल. जब फुटवॉल ऊपर आता है, राइट, सॉरी सॉरी, रिवर्स में जब क्या हो रहा है, फुटवॉल नीचे जा रहा है, एंगल ऊपर आ रहा है, ठीक है? अब डायग्राम से ऐसे देख के पता चल जाता है, फुटवॉल जा रहा है नीचे, हैंगवॉल जा रहा है ऊपर. कमिंग टू दिस क्वेश्चन, फुटवॉल नीचे जा रहा है, हैंगवॉल ऊपर जा रहा है, ठीक है? तो इट इज अ रिवर्स स्लिप, ऑब्लिक स्लिप फॉल्ट इज दिस, इज ऑब्लिक स्लिप फॉल्ट, ऑब्लिकली. यही सेम डायग्राम है, सेम डायग्राम वहां पे दिया गया है, ठीक है? विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज अ ट्रू, ये तो जियोलॉजी का है, यहाँ पे इतना ज्यादा न्यूमेरिकल है नहीं, इसलिए आपको थोड़ा मे बी बोर्डम फील हो रहा होगा, बट जैसे जैसे आपका डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स कवर होता जाएगा, एंड वी विल सॉल्व न्यूमेरिकल क्वेश्चंस इन दिस मॉक टेस्ट डिस्कशन क्लासेस, यू विल गेट यूज्ड टू इट एंड यू विल गोइंग टू एंजॉय दिस सेशंस. ओके, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस इज अ ट्रू, फोल्ड्स आर फॉर्म ड्यू टू डॉक्टाइल डिफॉर्मेशन ऑफ क्रस्टलॉग, यस ऑलरेडी आई टोल्ड यू. Anticlines are convex upward. Convex upward, anticlines. What we discussed? Anticlines are convex upward. Yes, it is concave downward, convex upward. Bedding planes can be potential zone of weathering. No, because bedding planes are continuous surface between two rock strata that can be created by cyclic or situational deposition of sediments, not zones of weathering. Okay.
एक्सियल प्लेन इन ए रिकम्बेंट फोल्ड इज वर्टिकल, नो, इन अ रिकम्बेंट फ्लोर द एक्सियल प्लेन इज, हियर द एक्सियल प्लेन इज वर्टिकल। Here the axial plane is vertical in a normal fold. In a recumbent floor fold, it is basically horizontal. Okay, so these two statements are correct. This is an interesting question, just keep your attention. If A is A, B, C, D, A is a matrix. The general form of matrix A, B, C, D, then which of the following is skew symmetric? Now first solve, let us solve A into A transpose. What is A? A, B, C, D. What will be your A transpose? A, C, B, D. Just one more thing, one more, one poll I want to, which question I want, I need to repeat. Yes, put that also. Just respond to this question number 41. This question, see, this is the fault plane. Okay, we will discuss after completing this. Okay, just you just who was asking that question? Asis. Ashish, just remind me after we complete the discussion of all other questions. At the end of the class, we will discuss that question, 41. No maths, one vote only. Okay, all others? राइट, तो ए इंटू ए ट्रांसपोज मल्टीप्लीकेशन है 2 by 2, सो इट इज अ फिजिबल। आई एम जस्ट क्विकली राइटिंग द सॉल्यूशंस, ओके, अदरवाइज इट विल गेट क्लमजी एंड यू ऑल गेट बोर्ड। ए सी प्लस बी डी, ओके, ए सी प्लस बी डी, सी स्क्वायर प्लस डी स्क्वायर। Okay, so as you can see here, A transpose, whole transpose is all equal to A transpose, because A transpose जो है इसको अगर हम interchange करके लिखे हैं rows को columns में और transpose निकाल के, तो again it will give us the same value, same matrix. Okay, so it is a symmetric matrix. Similarly, A plus A, we will get A plus A transpose if we are doing A, B, C, D, A, C, B, D. Then it is basically 2A, B, C, B, C, 2B. Again, it is A plus A transpose will be equal to A plus A. Okay. This transpose if we are taking, then again it will same as A plus A transpose. So it is also A plus A transpose is also symmetric matrix. Here one more option we need to give, 2A minus A transpose. Because always remember one rule, for any, it will save your time, given matrix, any given matrix, here it is a general matrix, right? Any given matrix A,
ए प्लस ए ट्रांसपोज एनी जनरल गिवन मैट्रिक्स, ओके ए प्लस और ट्रांसपोज कैन बी, एज यू ऑल नो ट्रांसपोज वी कैन फॉर्म फॉर अ स्क्वायर मैट्रिक्स ओनली, राइट? ए इंटू ए ट्रांसपोज इज ऑलवेज सिमेट्रिक एंड ए माइनस ए ट्रांसपोज इज ऑलवेज स्क्यू सिमेट्रिक. हियर सिंपली अ स्कलर इज मल्टीप्लाइड सो इट वोंट अफेक्ट द सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक प्रॉपर्टीज ऑफ दिस मैट्रिक्स. सो द करेक्ट आंसर इज दिस वन. इफ यू विल गोइंग टू सॉल्व दिस लाइक आई एम सॉल्विंग, आई सॉल्व फॉर ए प्लस ए डैश, यू विल गेट द सेम रिजल्ट. ओके टू वेट समथिंग इज बी प्लस सी बी प्लस सी, हियर सम मिस्टेक. It is a b plus c, b plus c, because it is your addition, no? B plus c, c plus b. It is your b plus c, right? Okay, so this is the correct option. Total number of possible matrices of order 3 by 3. See, again, same type of question as discussed in question number 38. Now it is asking for a 3 by 3 matrix, right? 9 positions and each position, each entry, we need to fill with 2 or 0. Right? There is 2 entries. So each can be filled with 2 entries. So how many possible number? Like if you have studied the permutation combination in your previous classes, you must have studied, but you may not be paid attention at that time, but now you need to pay some attention towards this, right? So each entry here, this matrix here, 9 entries, right? Because its order is 3 by 3. So yahan pe 9 entries humko bharna hai. Each entry can be filled up with 2 or 0. So there is 2 entries we can fill, either it is 2 or 0. Right, here also 2 or 0, so 2 or 0. So total matrices, different kind of matrices can be formed is 2 to the power 9. So it is coming out to be 2 to the power 4 into 2 to the power 5, 16 into 32. This is coming out to be 5 1 12. Okay, ye clear hai to aapka 38 question bhi clear ho jayega. राइट नाउ वी विल डिस्कस ऑन इंटरेस्टिंग टॉपिक हियर सो दैट योर बोर्डम विल गेट फिनिश्ड. इफ द स्ट्राइक ऑफ द इंक्लाइंड बेड इज, सी आफ्टर कंप्लीटिंग दिस क्वेश्चन, स्ट्राइक ऑफ द इंक्लाइंड बेड इज, ये हम कल डिस्कस किए थे, राइट? नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट. नॉर्थ 15 डिग्री ईस्ट, ये तुमने बहुत गंदा कर दिया, 15 डिग्री बहुत छोटा रहेगा, 15 डिग्री नॉर्थ 15 डिग्री ईस्ट, दिस इज द स्ट्राइक लाइन. तो व्हाट इज द डीप डायरेक्शन? ऑलवेज डीप डायरेक्शन इज एट एंगल ऑफ 90 डिग्री टू द स्ट्राइक लाइन, डीप डायरेक्शन, राइट? तो अभी इसका क्या होगा, नॉर्थ से अगर देखेंगे तो हो नहीं पाएगा, बिकॉज हमको क्वाड्रेंटल फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है, ठीक है? तो हाउ मच दिस इज, दिस टोटल इज 90 डिग्री प्लस 15 डिग्री, दिस इज 105 डिग्री, तो इट विल बी 75 डिग्री. तो करेक्ट आंसर इज साउथ 75 डिग्री ईस्ट. ओके क्लियर, दिस इज इजी क्वेश्चन. कॉन्सेप्ट क्या था, कॉन्सेप्ट बिहाइंड दिस क्वेश्चन इज द स्ट्राइक एंड डिप डायरेक्शन इज ऑलवेज म्यूचुअली परपेंडिकुलर. ओके कमिंग टू दिस क्वेश्चन, दिस इज अ क्वेश्चन ऑन स्टेरियोनेट्स, नॉट स्ट्रिक्टली स्टेरियोनेट्स, बहुत ही सिंपल फंडामेंटल चीजें पूछा गया है स्टेरियोनेट्स के बारे में, बट लेट अस नो व्हाट इज स्टेरियोनेट्स बाय एक्चुअली ड्रॉइंग वन. ओके सी आई विल ड्रॉ वन स्टेरियोनेट फॉर यू. ओके
See, this is, I have opened this stereonet f.html. okay, यहाँ पे मैं जाऊंगा विजिबल जियोलॉजी स्टेरियोनेट बेटा वर्सन, जो पहला लिंक था. तो अभी हम एक स्टेरियोनेट यहाँ पे ड्रॉ करेंगे. आई होप ऑल ऑफ यू गाइस हैव ऑलरेडी नो व्हाट इज अ स्टेरियोनेट, राइट? इफ यू डोंट नो, जस्ट आई विल टेल यू इन ब्रीफ, बिकॉज दिस इज नॉट अ रेगुलर क्लास, दिस इज डिस्कशन क्लास. स्टेरियोनेट इज बेसिकली अ 2D विजुअलाइजेशन ऑफ 3D प्लेन. ओके, see, this is a 2D plane, this looks like a 2D plane. okay, see, this is a 3D. now you can see this 3D, right? this is a hemispherical, it is a hemispherical set of consideration. okay, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अभी मैं यहाँ पे पहले 2D, यहाँ पे मैं एक प्लेन का ये देता हूँ, राइट? एक प्लेन ड्रॉ करेंगे यहाँ पे, ठीक है? प्लेन ले लिया, नेम ऑफ द प्लेन कोई ले लेते हैं, फॉल्ट प्लेन 3. स्ट्राइक, जो स्ट्राइक एंगल होता है नॉर्थ से, हमने डिस्कस किया था व्हाट इज ए स्ट्राइक एंगल. ये जो नॉर्थ से स्ट्राइक डायरेक्शन का जो एंगल है उसको हम यहाँ पे देंगे अभी, ठीक है? उसको हम देते हैं, लेट सपोज यहाँ पे देते हैं कितना, 30 डिग्री देते हैं. ओके, डीप, व्हाट इज डीप? डीप इज बेसिकली दिस एंगल. डीप डायरेक्शन से ड्रिप में जो एंगल फॉर्म करता है, जिसको हम और क्या बोलते हैं, इसको इसको हम बोलते हैं प्लंज. एक ट्रेंड और प्लंज होता है ना, इसको प्लंज भी बोलते हैं. डीप डायरेक्शन है डीप का एंगल, इसको हम देते हैं अराउंड 70 डिग्री देते हैं, 70 70. ओके, एंड लाइन विड्थ थोड़ा मोटा कर देते हैं, तो ये सब एक्सेप्ट. सी हाउ अ प्लेन इज लुक लाइक. ओके, सी दिस इज द प्लेन. ओके, इन अ हेमिस्फेरिकल रिप्रेजेंटेशन. अभी ये प्लेन को अगर हम 2D में प्लॉट करेंगे, सी इट इज फॉर्म, दिस प्लेन बिकम्स अ लाइन. ओके, वेयर दिस इज द ट्रू नॉर्थ, नॉर्थ. ओके, दिस पोल यू आर सीइंग, दिस इज अ नॉर्थ 0 डिग्री. ओके, एंड दिस लाइन, ओके, दिस लाइन इज बेसिकली योर अ 2D रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ प्लेन. ओके, कैसे होता है ये बेसिकली, आप वहां से इमेजिन कर सकते हैं, ये आपका प्लेन है, दिस इज योर प्लेन, दिस इज योर 2D रिप्रेजेंटेशन. अभी दिस इज योर स्ट्राइक, देख रहे हैं ये जो प्लेन जहां पे हॉरिजेंटल प्लेन को इंटरसेक्ट कर रहा है, राइट? दिस इज योर हॉरिजेंटल प्लेन. यहाँ पे जो ये वाला प्लेन देख रहे हो, ये जो सर्कल देख रहे हो, ये वाला, ये यहाँ पे मार्क किया गया है किसमें, सी में. दिस इज योर हॉरिजेंटल प्लेन, ओके. तो ये हॉरिजेंटल प्लेन को जब आपका जो ये प्लेन है, ये अपना गिवन फॉल्ट प्लेन है जो इंटरसेक्ट करेगा मैक्सिमम लाइन में, उसको हम स्ट्राइक बोलते हैं. दिस इज अ स्ट्राइक. अगेन दिस स्ट्राइक इज हैविंग, दिस इज अ ट्रू नॉर्थ डायरेक्शन, सॉरी मैग्नेटिक नॉर्थ डायरेक्शन. ये नॉर्थ से ये स्ट्राइक कुछ एंगल में है, जो कि हमने वहां पे दिया 30 डिग्री, ठीक है? और अभी ये 30 डिग्री हो गया. अभी ये स्ट्राइक को एक परपेंडिकुलर लाइन जो आता है, दिस लाइन इज बेसिकली योर डीप डायरेक्शन. ओके, अभी डीप डायरेक्शन और प्लेन के बीच में एंगल कितना है, 70 डिग्री, जो हमने वहां पे दिया है, राइट? एंड व्हाट इज अ स्टेरियोग्राफिक प्रोजेक्शन, दिस 2D रिप्रेजेंटेशन, दिस लाइन, this line is a 2D representation, it is a stereographic projection. clear? okay, that one stereographic projection. and what is a pole? see,
अभी यहाँ पे आप देख रहे हैं दिस इज द प्लेन, ओके, एंड ये जो नेट फॉर्म हो रहा है ना, ये नेट दिख रहा है ऐसा क्रिस क्रॉस दिख रहा है, दिस इज द स्टीरियो नेट, ओके बेसिकली सी। अभी यहाँ पे ये आपका हो जा रहा है दिस इज योर डीप डायरेक्शन। अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसी फिगर को मैं लेता हूँ और एक दो तीन टर्मिनोलॉजी वहां पे बता देता हूँ अगेन, ठीक है। वहां पे थोड़ा डार्क निकालना अगेन। ये जो यहां से आ रहा है ये लाइन, जहां पे ये कर्व हेमिस्फीयर में टकराएगा उस पॉइंट को अगर फिर हम ये हॉरिजेंटल प्लेन जो है हॉरिजेंटल प्लेन में ऐसे पुट करेंगे, तो दिस इज गिविंग यू, दिस पॉइंट इज विल गिव योर, दिस इज योर नॉन एच पोल, ओके, दिस इज योर प्लेन, दिस इज योर प्रोजेक्शन, ओके, अगेन इन दिस वे इज योर डीप डायरेक्शन। ये प्रोजेक्शन है इस प्लेन का, ठीक है। और ये जो प्लेन आप देख रहे हैं ना, ये पोल जो देख रहे हैं, दिस पोल इज वेरी मच इम्पोर्टेंट, ओके। तो इट इज ऑल अबाउट अ स्टेरियोग्राफिक प्रोजेक्शन दैट आई वांट टू डिस्कस विथ यू। एंड छोड़ के क्यों जाते हो यार आप लोग क्लास, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम देख सकते हैं सी इज द हॉरिजेंटल प्लेन, ओके, सी इज द हॉरिजेंटल प्लेन, ए इज बेसिकली योर, व्हाट इज ए, ए इज बेसिकली जेनिथ। ये आपको जो पढ़ाए हैं इसके बारे में उनके नोट से थोड़ा रेफर कर लीजिएगा, ठीक है। बी इज बेसिकली योर रेफरेंस पियर, डी इज योर पोल, ओके। डी इज नॉट स्ट्रिक्टली द पोल, पोल इज व्हाट आई सेड यू, जो मैंने आपको दिखाया ना, दैट वन इज योर पोल, ओके। दिस दिस पॉइंट, दिस स्मॉल डॉट, दिस इज योर पोल, ओके। सी, मैं इसको टच कर रहा हूँ तो कैसे ये प्लेन हाईलाइट हो जा रहा है, देख रहे हैं, ओके, ठीक है। यही है बस कि थोड़ा आपका बोर्डम भगाने के लिए, बस ड्राइंग्स लिटिल एक्टिविटी। द एंगल बिटवीन एनी लाइन एंड हॉरिजेंटल मेजर्ड इन अ वर्टिकल प्लेन इज, हियर इन दिस फिगर यू कैन सी दिस इज द ट्रेंड लाइन, ऐसे स्ट्राइक रहता है ये आपका, राइट, स्ट्राइक डीप को भूल जाइए अभी, हॉरिजेंटल प्लेन में अगर होगा उसको ट्रेंड बोलते हैं, इन अ वर्टिकल प्लेन इट इज अ प्लंज, सिंपल। इन ए स्टेरियोग्राफिक प्रोजेक्शन गिवन बिलो, यहाँ पे क्वेश्चन अधूरा था, स्टेरियोग्राफिक प्रोजेक्शन गिवन बिलो बोला है, और मैं जो क्वेश्चन डाउनलोड किया उसमें एक्चुअली मेरे को मिला नहीं, राइट, तो वरना हम स्टीरियोग्राफिक प्रोजेक्शन का क्वेश्चन इसको लगा देते, ठीक है। कमिंग टू क्वेश्चन नंबर 51, अ स्क्यू हर्मेशियन मैट्रिक्स, सम ऑफ द क्वेश्चंस आर फॉर मैट्रिसेस, क्विकली आई विल गो थ्रू ईच क्वेश्चन, ओके, सो डोंट वरी, 10 मोर क्वेश्चन इज देयर, वी विल कवर इट विद इन 10 to 15 मिनट्स, ओके। तो प्लीज हैव लिटिल मोर पेशेंस। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, इफ ए इज अ स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स देन बोथ आई ए एंड माइनस आई ए आर हर्मिशियन। फर्स्टली व्हाट इज ए, लेट ए इज रिप्रेजेंटेड एज, लेट सपोज ए इज रिप्रेजेंटेड एज 1 - 5i 0 0 6 + 7i, लेट एनी नंबर, तो इसका जो कंजुगेट मैट्रिक्स होगा, इसका सिंबल क्या दे रहे हैं ये लोग, हाँ, इसका जो कंजुगेट मैट्रिक्स होगा, ठीक है, कॉम्प्लेक्स कंजुगेट बोलते हैं इसको। सी, 1 - 5i का कॉम्प्लेक्स कंजुगेट क्या होगा, 1 + 5i, वाई वाई दिस इज, माइनस को प्लस क्यों कर रहे हैं, जस्ट लुक एट द लॉजिक। अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों को, तो दीज आर इमेजिनरी नंबर्स, आफ्टर मल्टीप्लाइंग दिस वी विल गेट अ नंबर विच इज
नॉट इमेजिनरी, ओके। एक कॉम्प्लेक्स नंबर को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे उसके कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट के साथ, देन वील गेट अ रियल नंबर, बिकॉज ए माइनस बी ए प्लस बी है, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, सो व्हाट दिस विल गिव, 1 माइनस 5 i होल स्क्वायर। तो 1 माइनस i का होल स्क्वायर क्या होता है, i इज बेसिकली रूट ओवर आयोटा, दैट इज रूट ओवर -1। अभी i का स्क्वायर क्या हो जाएगा, ओनली -1, तो रूट हट गया, तो इमेजिनरी पोर्शन तो हट गया, ठीक है। आई स्क्वायर इक्वल टू -1, तो ये 25 × -1, तो हमारे दिस इज 1 + 25, दिस इज योर 26, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज योर कंजुगेट, ओके। व्हाई इट इज नोन एज कंजुगेट, दिस इज द बेसिक कॉन्सेप्ट, ठीक। आप लोग हैं कि नहीं, ये लोग आपका अगर कॉन्सेप्ट पहले से थोड़ा ही क्लियर नहीं होगा तो यू विल जस्ट सब छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। 1 घंटा आते आते 5 6 लोग ही रुकते हैं, बाकी सब निकल लेते हैं, ठीक है। आप लोगों की भलाई के लिए आइए। इफ ए ओके आइए, तो क्या होता है ना, हम लोगों का भी थोड़ा इंटरेस्ट खत्म हो जाता है जब निकलते जाते हैं, स्टूडेंट कोई होता नहीं है तो अकेले को पढ़ाओ, ठीक। अरे तो मन में पढ़ लेंगे हम अकेले, ठीक है। चलिए कोई नहीं, इफ आइए ओके, ए इज अ स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स। स्क्यू हर्मिशियन मतलब क्या है, जैसे स्क्यू सिमेट्रिक था, मतलब ए का कंजुगेट ट्रांसपोज जो होगा दैट विल बी इक्वल टू माइनस ऑफ ए, ओके। अभी कॉन्जुगेट ट्रांसपोर्ट का मतलब क्या है, मैं आपको बेसिक बता रहा हूं तो थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए, क्योंकि आपका अगर पढ़ाया गया है क्लास में ये तो रिपीट हो जाएगा और याद आ जाएगा, और मैट्रिक्स से तो मार्क लेके ही आना बाबू, ठीक है। 1 + 5 5 0, एनीथिंग यू कैन, नॉट जीरो, एनी नंबर यू कैन पुट, 6 + 7 i, दिस वन इज अ मैट्रिक्स। इसका कॉन्जुगेट मैट्रिक्स क्या होगा, 1 - 5 i 0, जीरो का कॉन्जुगेट, एनी रियल नंबर कॉन्जुगेट इज ऑल्सो अ जीरो, ओके। यहाँ पे मैं जीरो के 2 डाल देता हूँ, इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट भी 2 ही होगा, ओके। बिकॉज 2 का क्या लिख रहे हैं, 2 + 0 × i लिख रहे हैं, इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट 2 - 0 × i, तो ये इसका कुछ वैल्यू ही नहीं है, तो 2 का 2 ही है, ठीक है। 6 - 7 i था यहाँ पे, दिस विल बी योर 6 + 7 i। आई एम गिविंग जस्ट एन एग्जाम्पल, दिस इज अ कॉन्जुगेट, ओके। अभी ये कंजुगेट को हम क्या करेंगे, ट्रांसपोज करेंगे। ट्रांसपोज अपन मैट्रिक्स कैसे बनाते हैं, कॉलम्स को रो में डिवाइड कर लो, फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम में लिख लो, 5 5 0, सेकंड कॉलम को सेकंड रो में लिख लो, 2 6 + 7 i, दिस इज योर कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट। तो ए का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, दिस इज नॉट ए स्क्यू हर्मिशियन और हर्मिशियन, जस्ट आई एम गिविंग हाउ वी आर जस्ट बट यस, एक मैट्रिक्स ए से हम कंजुगेट फिर उसके ट्रांसपोज कैसे बना रहे हैं, दिस इज अ कंजुगेट एंड दिस इज अ कंजुगेट का ट्रांसपोज, ठीक है। तो इफ ए इज अ स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स, तो अभी दो टर्मिनोलॉजी यहाँ पे आता है, हर्मिशियन स्क्यू हर्मिशियन, तो ए कॉन्जुगेट का ट्रांसपोज इज इक्वल टू ए होगा तो दैट इज अ हर्मिशियन मैट्रिक्स। ए कॉन्जुगेट ट्रांसपोज अगर माइनस ए होगा दैट इज अ स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स, ओके। क्लियर है, कमिंग टू द क्वेश्चन, क्वेश्चन व्हाट इज आस्ड, इफ ए इज अ स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स देन बोथ आई ए एंड माइनस आई ए आर हर्मिशियन, ओके। ए इज स्क्यू हर्मिशियन, इसका मतलब क्या है, ए का जो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ट्रांसपोज है दैट इज इक्वल टू माइनस ए, ओके। तो आइए इस अस्क्यू हर्मिशियन हम कैसे प्रूव करेंगे,
इसका प्रूफ है अभी, सॉरी इट इज ए हर्मिशियन, तो इसका पहले कंजुगेट लेते हैं, क्या हो जाएगा, आई का कंजुगेट इंटू ए का कंजुगेट, तो आई का कंजुगेट क्या होगा, आई का कंजुगेट दैट इज योर माइनस ऑफ आई, सिंपल माइनस ऑफ आई, ए का कंजुगेट, ए का कंजुगेट, ओके माइनस ऑफ आई ए का कंजुगेट। अभी इसको क्या करेंगे अपन, ट्रांसपोज करेंगे टू गेट द, टू सी वेदर इट इज अ हॉर्मिशियन और स्क्यू हॉर्मिशियन। ट्रांसपोज को आप टी भी लिख सकते हो, ऊपर बार भी दे सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो आई ए ट्रांसपोज इज इक्वल टू माइनस आई ए ट्रांसपोज, ओके आई इज ए स्केलर तो हम बार ले सकते हैं, बिहेविंग लाइक ए स्केलर, ओके। तो ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज, सॉरी ए कॉन्जुगेट का ट्रांसपोज, तो इट इज माइनस आई इंटू माइनस आई, बिकॉज ए कॉन्जुगेट का ट्रांसपोज इज माइनस आई एज पर एज गिवन इन द क्वेश्चन, तो इट इज ए आई इंटू ए, ओके। तो आई इंटू ए का जो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट का ट्रांसपोज है दैट इज इक्वल टू द सेम आई इंटू ए मैट्रिक्स, सो इट इज अ स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, सॉरी दिस इज अ हर्मिशियन मैट्रिक्स, ओके। सिमिलरली यू कैन सॉल्व फॉर स्क्यू हर्मिशियन, अदर यू कैन सॉल्व और द डेरिवेशन इज गिवन इन योर सॉल्यूशन सीट, यू कैन लुक फ्रॉम देयर, ओके। आई विल नॉट वेस्ट फॉर द टाइम हियर। नाउ व्हाट इज अ इनवॉल्यूंटरी मैट्रिक्स इफ ए स्क्वायर इज इक्वल टू आई, सिंपल, ओके दैट्स इट। तो आप यहाँ पे क्या करना, ए मल्टीप्लाइड ए कर देना, जैसे सिंपल मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन होता है। इफ यू विल गेट अ 3 by 3, बिकॉज इट इज अ 3 by 3 मैट्रिक्स, 3 by 3 आइडेंटिटी मैट्रिक्स यू डेफिनेटली गेट, एंड इज अ इनवॉल्यूटरी मैट्रिक्स, ओके। व्हाट इज अ निलपोटेंट मैट्रिक्स, ए टू द पावर एम इज इक्वल टू 0, मतलब नॉल मैट्रिक्स, एम वेयर एम इज अ पॉजिटिव इंटीजर। इतना डिटेल में नहीं आता है, ठीक है। मतलब लेट सपोज ए टू द पावर 4 इज इक्वल टू 0 हो रहा है, तो इट इज अ निलपोटेंट मैट्रिक्स, ओके। दिस थिंग्स एंड इसी क्वेश्चंस आई एम स्किपिंग, यू कैन सॉल्व इट, ओके। ट्रेस ऑफ ए मैट्रिक्स इज बेसिकली द सम ऑफ एलिमेंट्स ऑफ लीडिंग डायगोनल, ये एक नोट कर लो, ये बहुत बार आया है गेट में, बता दे रहा हूँ, 2, 3, 6, 7, 2, 9, 1, 5, 2, दिस इज अ मैट्रिक्स है, इसका ट्रेस ऑफ मैट्रिक्स एक क्या होगा, सम ऑफ लीडिंग डायगोनल, मतलब ये सबसे लंबा जो डायगोनल है उसका एलिमेंट्स का सम, तो 2 प्लस 2 प्लस 2, 6। व्हाट डज द रूल्स से, रूल सेज सम ऑफ ट्रेस ऑफ ए, इस फॉर्मूला के ऊपर क्वेश्चन आया है पहले से गेट में, इजी इजी क्वेश्चन है, जल्दी हो जाएगा, बट यू नीड टू नो दिस। व्हाट इज लैम्डा, लैम्डा इज द आइगन वैल्यू ऑफ ए मैट्रिक्स, ओके। तो क्वेश्चन ऐसे एक मैट्रिक्स दे दिया होगा, वहां पे पूछेगा व्हाट आर द सम ऑफ द आइगन वैल्यूज ऑफ दिस मैट्रिक्स, अगर आप आइगन वैल्यू निकालने लगोगे ना आपका उसमें 15-20 मिनट लग जाएगा बस आइगन वैल्यू फाइंड करने में, ओके। उसके बाद आप उसको सॉम करोगे, उतना करना नहीं है आपको, एग्जाम में क्या करना है बस ट्रेस ऑफ ए को देख के वहां पे आंसर लिख देना, ठीक है। दिस इज ऑन ट्रेस, हियर ए आई जे एन बाय एन, ओके दिस इज अ मैट्रिक्स इफ ए आई जे इज इक्वल टू 0, एन बाय एन इज ए स्क्वायर मैट्रिक्स, ओके। ये बाकी एन को इग्नोर कीजिए, दैट इज नॉट द क्वेश्चन। यहाँ पे ऑल द एलिमेंट्स इन द डायगोनल आर बेसिकली व्हाट, आई इज इक्वल टू जे टर्म, 1, 1, 2, 2, 3, 3, यहाँ पे आ गया एन एन। अभी यहाँ पे क्या होता है, ये a11, a22, a33, a nn, ये सेकेंड टर्म क्या हो जाएगा, a12, a13 ऐसे चलेगा। तो इन ऑल दीज एलिमेंट्स व्हाट, आई इज ग्रेटर देन जे, आप देख रहे हो आई इज द नंबर ऑफ कॉलम, जे इज द नंबर ऑफ रोज। अभी यहां पे देखते हैं a21, a2, a31, a41 ऐसे चलेगा। इन ऑल दीज, लाइक ऑल दीज एलिमेंट्स, क्या
here what j is greater than 1, okay, and from all here I is greater than 1. So in the question given, for aij is equal to 0, for what? For I greater than j. Where I is greater than j? I is greater than j in this section, in this, in all these elements. And what is the I can say, is dono ko alag kon kar raha hai, right? इसको अलग अलग कर रहा है ये जो मेन डायगोनल है जिसमें आई इज इक्वल टू जे होता है, ये अलग कर रहा है इन दोनों को. तो ये मैट्रिक्स का फॉर्म कुछ कैसे दिखेगा, कुछ इस तरह से. यहाँ पे डायगोनल में कुछ एलिमेंट होगा, ऊपर वाला सब जीरो रहेगा, ओके, एंड नीचे यहाँ पे टर्म लेगा. तो व्हाट काइंड ऑफ मैट्रिक्स इज दिस? दिस इज अ लो ट्रायंगुलर मैट्रिक्स. ये यूज करना थोड़ा सीखे, अच्छा लगता है. ठीक है, more three questions are only there, okay, after that I will stop this discussion class, okay. Three questions from rock mechanics, basic concept of porosity, okay. So at least 8 jan hai aap log sun rahe hain, thank you, right, to have a patience hearing of my class. Porosity of a coarse grained sandstone sample is this much, specific gravity of sandstone is this much, void ratio कितना है आपको पूछा गया है. स्पेसिफिक ग्रेविटी का यहाँ पे कुछ काम नहीं है, ठीक है. पोरोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? वॉल्यूम ऑफ वर्ड्स डिवाइडेड बाय वॉल्यूम, टोटल वॉल्यूम. यहाँ पे हम फेस डायग्राम आप सभी ने पढ़े होंगे. फेस डायग्राम में क्या होता है? सॉलिड होता है, लिक्विड होता है, गैस होता है. This is your solid mass in a earth material. This is a liquid mass in a earth material. This is a gas mass or air volume. Okay. So this is the volume of air, volume of water, volume of solid. Okay. So air or water कहाँ पे भरा होगा? That will be filled in the voids में. क्योंकि rock में क्या होता है? Pores होते हैं, small small pores voids में. और सबको मिला के क्या हो जाएगा? टोटल वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ वर्ड प्लस वॉल्यूम ऑफ सॉलिड इज गेटिंग यू टोटल वॉल्यूम. इसी से बस अभी आ जाएगा आपका आंसर. पोरोसिटी फॉर्मूला डिफाइंड है वॉल्यूम ऑफ वर्ड बाय वॉल्यूम ऑफ सॉलिड, ओके. एंड पोरोसिटी दिया है हमको, वर्ड रेशियो निकालना है. वर्ड रेशियो क्या है? वॉल्यूम ऑफ वर्ड्स डिवाइडेड बाय वॉल्यूम ऑफ सॉलिड, ठीक है. दिस इज द वॉइड रेशियो. तो अभी इसी फॉर्मूला को हम मैनिपुलेट करते हैं, बिकॉज पोरोसिटी हमको दिया गया 15%. तो इसको मैं लिख सकता हूँ 0.15 इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ वॉइड डिवाइडेड बाय वॉल्यूम ऑफ वॉइड प्लस वॉल्यूम ऑफ सॉलिड. आई कैन पुट इट इन दिस वे, ओके. अभी सब में वॉल्यूम ऑफ सॉलिड डिवाइड कर दो 1, ओके. तो यहाँ पे आपका आ जाएगा वॉइड रेशियो को मैं ई डिनोट कर रहा हूँ, ई डिवाइडेड बाय 1 + a, ऐसे आ गया आपका वॉइड रेशियो, ठीक है. तो ई डिवाइडेड बाय 1 + a इज इक्वल टू 0.15. अगर सॉल्व कर लेंगे तो ई आपका आ जाएगा. ये डेरिवेशन बस मैं आपको बताने वाला था, ठीक है. डोंट रिमेम्बर एनीथिंग, जस्ट डेराइव इट देयर इटसेल्फ, ओके. Coming to another question, a rock specimen has a moisture content, कितना है moisture यहाँ पर? Moisture content of, which is denoted as W, 3%. What is a moisture content? Same phase diagram में आ जाइए. यहाँ पे this is a W of air, which is considered as 0. W water, W solid. अभी ये this is a W void, ऐसा कुछ लेते नहीं है, but this is a W water. इसको हम कैसे represent कर सकते हैं? Gamma solid into unit weight जो है इसका density, density into volume. Gamma solid को और कैसे represent? GS into gamma W into VS.
The specific gravity of solid. Okay. ठीक है, फिर गामा डब्ल्यू इंटू वी डब्ल्यू ऐसे ही हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। वाटर कंटेंट को कैसे डिफाइन करते हैं? डब्ल्यू बाय डब्ल्यू सॉलिड, ये कैपिटल डब्ल्यू है, ये स्मॉल डब्ल्यू है। ठीक है, और क्या क्या यहाँ पे गिवन है? तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू डिवाइडेड बाय डब्ल्यू सॉलिड इज बेसिकली वाटर कंटेंट। वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स इज फाउंड टू बी, वॉल्यूम ऑफ सॉलिड वी एस फाउंड टू बी 85% में क्यों दिया है? किसका परसेंटेज है ये? ये टोटल वॉल्यूम का परसेंटेज है। ओके, दैट मीन्स वॉल्यूम ऑफ सॉलिड इज 0.85 वॉल्यूम ऑफ टोटल वॉल्यूम। स्पेसिफिक ग्रेविटी जी एस सॉलिड 2.5, यहाँ पे मैंने बताया स्पेसिफिक ग्रेविटी का फॉर्मूला क्या था। ठीक है, अभी एक छोटा सा डेरिवेशन करते हैं, थोड़ा यहाँ पे इसको याद कर लीजिए, रख लीजिए, जो करना है कीजिए, बट थोड़ा ध्यान में रखिएगा इसको। ठीक है, हमको पूछा गया डिग्री ऑफ सेचुरेशन, राइट? इन द क्वेश्चन इट इज आस्क्ड व्हाट इज द डिग्री ऑफ सेचुरेशन ऑफ रॉक सैंपल। एस डिग्री ऑफ सेचुरेशन कैन बी डिफाइंड एज वॉल्यूम ऑफ वाटर, हाउ मच वॉल्यूम ऑफ वाटर इज फिल्ड इन द टोटल वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स, मतलब इतना जो वॉइड्स है जिससे वॉइड वॉल्यूम, इसमें वाटर का वॉल्यूम कितना है, दैट इज द डिग्री ऑफ सेचुरेशन। ओके, मैं डायरेक्टली एस लिखता हूँ यहाँ पे, डब्ल्यू डिवाइडेड बाय वी वी। ओके, सॉल्व करेंगे, वी एस डिवाइडेड बाय वॉल्यूम ऑफ सॉलिड को दोनों में डिवाइड कर रहा हूँ, इट इज वी डब्ल्यू। मैं इसको पूरा करके रखा था, मेमोराइज करके इसको रखा था, यू गाइस कैन ऑल्सो डू दिस, वी डब्ल्यू इंटू वन बाई वी एस डिवाइडेड बाई ई। ठीक है, हमको ये गिवेन जो है इनके टर्म में लाना है, बट ये दो तीन डेरिवेशन से ही आता है, ज्यादा नहीं आता है क्वेश्चन। अभी वी डब्ल्यू को हम कैसे लिख सकते हैं? वी नो गामा डब्ल्यू इज इक्वल टू जो डेंसिटी ऑफ वाटर है, डब्ल्यू डब्ल्यू डिवाइडेड बाय वी डब्ल्यू, यहाँ से वी डब्ल्यू आ जाएगा आपका, डब्ल्यू डब्ल्यू डिवाइडेड बाय गामा डब्ल्यू। क्लियर है? अभी और एक इक्वेशन क्या है यहाँ पे, डब्ल्यू डब्ल्यू कैसे आएगा? डब्ल्यू डब्ल्यू आपका आ जाएगा यहाँ से, वाटर कंटेंट से। कैसे? वाटर कंटेंट इज इक्वल टू डब्ल्यू डब्ल्यू वाटर का वेट डिवाइडेड बाय सॉलिड का वेट, तो वाटर कंटेंट इंटू सॉलिड का वेट कर देंगे तो डब्ल्यू डब्ल्यू आपका आ जाएगा। ठीक है, तो अभी बी को ए में पुट कीजिए और ए को लेके ऊपर पुट कीजिए, क्या हो जाएगा? डब्ल्यू इंटू डब्ल्यू एस डिवाइडेड बाय गामा डब्ल्यू इंटू वन बाय वी एस डिवाइडेड बाय ई। ओके, अभी यहाँ पे हम वी एस का निकालते हैं एक ऐसे फॉर्मूला। ठीक है, और क्या दिया है गिवन यहाँ पे? स्पेसिफिक ग्रेविटी हमारा गिवन है, व्हाट इज स्पेसिफिक ग्रेविटी? गामा एस डिवाइडेड बाय तो जी इक्वल टू गामा, और हम और कौन से दूसरे फॉर्म में लिख सकते हैं गामा एस को? वेट ऑफ सॉलिड डिवाइडेड बाय वॉल्यूम ऑफ सॉलिड, दैट इज बेसिकली योर यूनिट वेट, राइट? गामा डब्ल्यू, यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा? वी एस आ जाएगा, वी एस इज इक्वल टू डब्ल्यू एस डिवाइडेड बाय जी एस इंटू गामा डब्ल्यू, सॉरी। ओके, तो अभी इसको यहाँ पे पुट कीजिए इक्वेशन वन में, इक्वेशन सी से लेके इक्वेशन वन में पुट कीजिए, तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन आपका आ जाएगा डब्ल्यू इंटू डब्ल्यू एस डिवाइडेड बाय गामा डब्ल्यू इंटू वन बाय डब्ल्यू एस डिवाइडेड बाय जी एस इंटू गामा डब्ल्यू होल डिवाइडेड बाय ई। अभी यहाँ से क्या क्या कट जाएगा? ये ऊपर आ जाएगा, यहाँ से कट जाएगा, ये कट जाएगा, डब्ल्यू एस डब्ल्यू एस कट जाएगा, तो यहाँ से आपको फॉर्मूला निकल के आता है एस इक्वल टू डब्ल्यू इंटू जी एस डिवाइडेड बाई ए। ठीक है, तो ये फॉर्मूला यहाँ पे हमको करना है, एस इक्वल टू डब्ल्यू इंटू जी एस डिवाइडेड बाई ए। यहाँ पे तो ई गिवन नहीं है, यहाँ पे वी एस गिवन है, व्हाट इज योर ई? हमने यहाँ पे देखा था ई इज बेसिकली वॉइड रेशियो,
वी डिवाइडेड बाय वी एस, इसको कैसे निकालेंगे, वी टोटल माइनस वी एस डिवाइडेड बाय वी एस। वी टोटल इज 1 लेते हैं तो इसको वी टोटल माइनस वी एस इज 0.85 वी टोटल, यहाँ से गिवन है, डिवाइडेड बाय 0.85 वी टोटल। तो वी टोटल सब में से कट जाएगा, ठीक है। यहाँ से वैल्यू आया ई का, भी ई को यहाँ पे पुट कर देंगे, जी एस गिवन है, डब्ल्यू गिवन है, ई पुट कर देंगे तो यू कैन गेट द डिग्री ऑफ सेचुरेशन। ओके सिंपल, पर स्लो वीडियो में इसको देख लेना, यू विल अंडरस्टैंड राइट। सिमिलरली क्वेश्चन नंबर 63, द स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ जिप्सम इज दिस मच 2.4। ओके ड्राई डेंसिटी इज बेसिकली टू, ये आपका सेम क्वेश्चन है, ये मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, सेम टाइप से सॉल्व होगा, ठीक है। यू कैन गो थ्रू द सॉल्यूशंस गिवन एंड यू विल अंडरस्टैंड दैट। अभी आपको पता चल गया कि कैसे हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे पोरोसिटी पूछा गया, पोरोसिटी इज बेसिकली वी वी डिवाइडेड बाय टोटल वॉल्यूम, विच कैन बी रिटन एज वी टोटल माइनस वी एस। टोटल से अगर सॉलिड वॉल्यूम माइनस करते हैं तो वर्ड वॉल्यूम आता है वी टोटल, दिस वैल्यू 1 माइनस वी एस डिवाइडेड टोटल। ओके ये वी एस डी एस डिवाइडेड बाय वी टोटल को हम क्या करेंगे, इंटरप्रेट करके निकालेंगे क्या क्या गिवन है जी एस से और गामा डी से। ये आपका सॉल्यूशन में दिया गया है अच्छे से, यू कैन लर्न इट फ्रॉम देयर। फोल्ड्स और स्ट्रक्चरल फिटर रिजल्टिंग फ्रॉम ब्रिटल डिफॉर्मेशन होगा, ब्रिटल होगा तो वहां पे क्रैक हो जाएंगे और वो तो तोड़, मतलब वो क्रस्ट हो जाएगा फाइन पार्टिकल्स में, इज अ डक्टाइल डिफॉर्मेशन ऑफ अर्थ क्रस्ट। ओके दिस इज ऑल अबाउट द डिस्कशन ऑफ योर मॉक टेस्ट 1। एनी डाउट्स यू हैव यू कैन आस्क, वी हैव कंप्लीटेड द डिस्कशन ऑफ मॉक टेस्ट 1, ऑल द कवरिंग ऑल द क्वेश्चंस। ओके दिस वन क्वेश्चन लेफ्ट, दिस इज इजी क्वेश्चन। ओके ऑन अ फ्लैट आउटकर्व, आउटकर्व मतलब जहां से ओवर बॉडी बाहर निकलता है, फ्लैट आउटकर्व इट इज 13 मीटर बेड, 13 मीटर का आउटकर्व है और ओवर बॉडी डिपिंग कितने में है, 30 डिग्री में। तो हमको पूछा गया है कि उसका एक्चुअल विड्थ कितना है, सिंपल फॉर्मूला है, दिस इज ऑल्सो 30 डिग्री इन ट्राइंगल ए बी सी। हमको क्या करना है, बेसिकली बी सी फाइंड करना है, ठीक है। तो वॉट इज बी सी, बी सी इज इक्वल टू ए बी इंटू साइन 30, ठीक है। 30 मीटर इंटू 1/2, दिस इज योर, तो एक्चुअल थिकनेस ऑफ ओवर बॉडी कितना होगा, वहां से हमको पता चल जाएगा, इट इज योर, दिस इज योर ओवर बॉडी, दिस इज योर 15 मीटर, ठीक है। ये क्वेश्चन एक छूट गया था, बाकी तो हम कवर कर लिया ऑल दो एवरीथिंग। एनी डाउट गाइज, एनी डाउट, होपफुली यू गाइज हैव अंडरस्टैंड समथिंग, लर्न समथिंग फ्रॉम दिस सेशन। एनीथिंग यू वॉन्ट टू आस्क और से, अदरवाइज आई विल बी फिनिशिंग दिस क्लास, आई विल फिनिश इट विद इन 5 मिनट्स, इफ यू गाइस डोंट हैव टू आस्क एनीथिंग।